بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام صدق الله مولانا العظيم لائق احترام مسلمان بھائیو, کبھی آپ نے غور کیا, اور اگر غور نہ کیا ہو تو آج غور کیجئے کہ اللہ نے ہمیں کیسا پاکیزہ دین عطا فرمایا, اللہ نے کیسی خوبصورت شریعت ہمیں دی, اللہ نے زندگی کے ہر حصے میں رہنما بننے والی اور قیامت تک باقی رہنے والی کیسی زبردست کتاب ہمیں نصیب فرمائی. دنیا میں بہت سے انسان آئے, قیامت تک آتے رہیں گے. آنے والوں میں نیک متقی اور صالح بھی تھے, نبی اور رسول بھی پیدا ہوئے, لیکن کبھی آپ نے غور کیا کہ اللہ نے ہماری قسمت کو کیسا عروج بخشا کہ کائنات کے سب سے عظیم انسان کی امت ہونے کا شرف ہمیں عطا کیا. دنیا میں جتنے انسان آئے اور جتنے آئیں گے, ان میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر نہ کوئی ہوا ہے نہ کوئی ہو سکتا ہے. آپ کے اوصاف اور آپ کی صفات, آپ کی زندگی کے کارنامے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دنیا میں پھیلی ہوئی برکتیں, کون انسان ہے جو ان کا انکار کر سکے؟ ماننے والے تو مانتے ہی ہیں, جو حضور کے منکر ہیں, جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں رکھتے, وہ بھی اس بات پر مجبور ہیں کہ اس چیز کا اعتراف کریں کہ کائنات میں سب سے زیادہ پاکیزہ اور سب سے زیادہ عظیم الشان اور سب سے زیادہ دنیا کے انسانوں کے لیے نمونہ بننے کے لائق اگر کسی کی ہستی ہے تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ عیسائی مورخین کی کتابیں پڑھیں, اگرچہ کہ وہ ایک طرف اسلام سے تعصب رکھتے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں اس بات پر وہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ اس بات کا اعتراف کریں کہ کائنات میں اگر سب سے زیادہ عظیم الشان انقلاب کسی کے ذریعے برپا ہوا ہے تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. غور کیجئے کہ اللہ نے ہمیں کیسی عظیم نعمتیں دی. اسلام سے بڑھ کر دولت اور کیا ہوگی؟ ان الدین عند اللہ الاسلام, دین تو اللہ کی نگاہ میں بس اسلام ہے. باقی دنیا میں جو اور چیزیں رائج ہیں وہ انسانوں کی تسلی اور دل کے بہلانے کا سامان ہے. اللہ کی نگاہ میں اگر مذہب اور دین کوئی ہے وہ اسلام ہے. کامیابی اسی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, اور یہ وہ دین ہے جس میں زندگی کے ہر حصے کے متعلق رہنمائی موجود ہے. اللہ نے وہ پاکیزہ دین عطا کیا جو دنیا برتنے کا اور آخرت بنانے کا دونوں کا سلیقہ سکھاتا ہے. عیسائیت میں آپ دیکھیں گے کہ وہ دنیا سے بے تعلق رہنے اور دنیا کو یکسر ترک کر دینے کی بات کرتے ہیں. عیسائیوں میں وہی شخص معتبر ہے, وہی شخص اللہ سے قریب مانا جاتا ہے جو شادی بیاہ نہ کرے, جو جنگلوں میں زندگی گزارے. دنیا کو ترک کیے بغیر وہ اللہ کے قرب کا تصور بھی نہیں رکھتے. ہمارا دین ہے جو اعتدال کی تعلیم دیتا ہے. ایک طرف یہ سکھاتا ہے کہ آخرت کی فکر کرو, اور دوسری طرف اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ بھلے طریقے سے دنیا کو برتو, مال و اسباب میں رہ کر, بیوی بچوں میں رہ کر, جائز خوشی اور تفریح میں رہ کر کس طرح اللہ کو راضی کیا جا سکتا ہے, اس کی تعلیم ہمارا دین دیتا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی محنت کے ذریعے, اپنے خون جگر سے سیج کر جس معاشرے کو وجود بخشا وہ اسلام کی بہترین تعلیمات کا آئینہ دار تھا.
आप बताएं कि दुनिया में कोई ऐसा पाकीज़ा माशरा वजूद में आया जैसा कि सहाबे किराम का माशरा था, जो रहमत व मुरव्वत उस माशरे में थी, जो उखुव्वत उस माशरे में थी, जो भाईचारगी उस माशरे में थी, एक दूसरे का जो एहतराम था, ज़ुहद व क़नात जिस दर्जे की थी, एक दूसरे की रियायत करने की जो आदत थी, लोगों की खिदमत का जो मिजाज था, है दुनिया में कोई माशरा जो उसकी मिसाल पेश कर सके? सैयदना अबू बकर सिद्दीक जिस दिन मुसलमानों के खलीफा बने हैं, वो अपने पड़ोसी के यहाँ बकरी का दूध दूने हस्ब मामूल पहुँचते हैं। मुसलमानों के अमीर और खलीफा हैं, मगर खिदमत का ये मिजाज है दुनिया में कोई मिसाल कि 22 लाख मुरब्बा मील का हाकिम अपने सर के नीचे ईंट का एक टुकड़ा रखकर बबूल के दरख्त के नीचे आराम करता हो? सैयदना उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला की जिंदगी का यही हाल था। है दुनिया में कोई ऐसा हुक्मरान जो ये कहता हो कि अगर दरियाए दिजला और फुरात की मौजों में आकर कोई बकरी का बच्चा भी मर जाएगा, कयामत के दिन उमर से उसके बारे में सवाल होगा? ये खौफ खुदा, ये खशियत इलाही, ये अल्लाह ताला के यहाँ जवाबदेही का एहसास, इतने बड़े इतनी बड़ी सल्तनत का मालिक होने के बावजूद ये आलम के जुमा के दिन मस्जिद के मिंबर पर खड़े होते हैं, हजारों के मजमे में खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं, 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत कायम है, बैतुल माल सोने चांदी से भरा हुआ है, मगर मुसलमानों के खलीफा का ये आलम है कि उसके कपड़े पर पैवन लगे हुए हैं और रिवायत बयान करने वाला पैवन गिनता है तो पता चलता है कि 17 पैवन खलीफा के कपड़े में है और उसमें से चमड़े के पैवन भी लगे हुए हैं। अच्छा लिबास मुयस्सर नहीं है, जिंदगी से बेरगबती का ये आलम है, कहत पड़ जाता है, अच्छा खाना खुद खा सकते हैं लेकिन अपनी रियाया के ख्याल से ऐलान करते हैं कि जब तक आम मुसलमानों को भी बेहतर खाना मुयस्सर नहीं होगा, मैं भी उसी तरह का खाना इस्तेमाल करूंगा जो आम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। सैयदना उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला के बीसियों वाकयात हैं जिनको पढ़कर यह अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत के नतीजे में जो अफराद तैयार हुए, दुनिया के किसी माशरे में उनकी कोई मिसाल और नजीर मौजूद नहीं है। उस्मान इब्न अफ़ान रजी अल्लाह ताला हया और शर्म के जिस ऊंचे मेयार पर थे, कुरान पाक की जिस तरह खिदमत की और तिलावत की, जिस तरह उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे पर अपना माल अल्लाह के रास्ते में खर्च किया, अपनी जमा पूंजी खुदा की राह में लगाई, लाओ किसी की मिसाल कि इस तरह वो अपने माल को और अपनी दौलत को खुदा की राह में सर्फ करता हूँ। अली रजी अल्लाह तआला की शजात और बहादुरी दुनिया में ज़र्बुल मसल है, किस तरह उन्होंने इस्लाम और मुसलमानों के लिए कारहाए नुमाया अंजाम दिए, कैसी बहादुरी उनके दिल में थी। इनके अलावा भी सहाबे किराम की जो जमात है उनके वाकयात आप पढ़ें, उनमें कैसी अमानत और दयानत थी, उनमें अल्लाह का डर किस दर्जे का था। एक खातून से गलती हो जाती है, वो आकर हुजूर की खिदमत में एतराफ करती है कि मुझसे बदकारी हो गई, मुझ पर हद जारी करती है, हुजूर उनको लौटाना चाह रहे हैं मगर वो इसरार कर रही है। क्या वो ये नहीं जानती थी कि इसकी सजा ये होगी कि उनको पत्थर मारकर संसार कर दिया जाएगा, उनकी मौत और उनकी हलाकत यकीनी है, लेकिन इसके बावजूद आखिरत की फिक्र की वजह से, खुदा के खौफ की वजह से, खशियत इलाही की वजह से वो बार बार हुजूर से दरख्वास्त करती हैं कि मुझसे गलती हो गई, मुझको संसार कर दीजिए ताकि कयामत के दिन अल्लाह के यहाँ सजा से बच सकूं, जिल्लत और रुसवाई से हिफाजत हो सके। बिल आखिर उन पर सजा जारी की गई, उनके खून के कुछ छींटे उड़कर एक सहाबी के कपड़े पर आ गए, एक सख्त जुमला उनकी जुबान से निकल गया, हुजूर ने सुना तो आप सख्त नाराज हुए, आपने इरशाद फरमाया ऐसा न कहो इसलिए कि इसने ऐसी तौबा की है कि अगर मदीने वालों पर फैला दी जाए तो सारे मदीने वालों की मगफिरत के लिए ये तौबा काफी हो जाएगी। ये वो चीज है जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस माशरे में पैदा किया। अदल इंसाफ का कैसा ऊंचा मेयार था,
फातिमा मखजूमिया नामी खातून से चोरी की गलती हो गई। हुजूर ने ऐलान किया हाथ काटा जाएगा। कबीले के लोग परेशान हुए। हजरत उसामा इब्ने ज़ैद जो हुजूर के चहीते थे उनसे कहा आप सिफारिश करते हैं। उन्होंने आकर कहा, हुजूर नाराज हुए, फरमाया अतशफाउ फी हद मिन हुदूदिल्लाह, खुदा की हद के बारे में तुम मुझसे आकर सिफारिश करते हो, तुमको ये जुरत और हिम्मत कैसे हुई। لو سرقت فاطمة بنت محمد لقطعت يدها, قسم بخدا اگر فاطمہ بنت محمد نے بھی چوری کی ہوتی میں اس کے بھی ہاتھ کاٹ دیتا۔ اسلام کا عدل اس درجے کا ہے, اسلام میں انصاف اس درجے کا ہے۔ یہاں یہ نظام نہیں ہے کہ غریبوں پہ سزا جاری کی جائے امیروں کو معاف کیا جائے۔ یہاں یہ عدالت نہیں ہے کہ جو لوگ عہدے اور منصب والے ہوں ان کے ساتھ رعایت برتی جائے اور جو گرے پڑے لوگ ہوں ان کو جیل کے سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا جائے۔ عدل اجتماعی کا جو نظام اسلام کے پاس ہے, ہم احساس فخر کے ساتھ کہتے ہیں کہ دنیا میں کسی ملک کے پاس نہیں, دنیا کی کسی عدالت کے پاس وہ نظام نہیں ہے, دنیا میں کسی مہذب سے مہذب معاشرے میں وہ نظام نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ دنیا میں جو لوگ آج اپنے آپ کو مہذب کہتے ہیں, ثقافت اور تمدن کی بات کہتے ہیں, جو لوگ مساوات کی بات کہتے ہیں, ان کے ہاں عالم کیا ہے؟ ان کے ہاں کس درجے کا انصاف ہو رہا ہے؟ ان کے ہاں جرائم کی شرح کیا ہے؟ دنیا میں سپر پاور طاقت کہلانے والے ممالک گلے گلے تک جرم کے دلدل میں دھسے ہوئے ہیں۔ دنیا میں وہ لوگ جو اپنے آپ کو مہذب کہلاتے ہیں اپنے بوڑھے ماں باپ کو اولڈ ہاؤس میں لے جا کر جمع کرا دیتے ہیں۔ یہ تمدن ہے, یہ تہذیب ہے, اس کو انسانیت اور مروت کہتے ہیں۔ یہ علم, یہ حکمت, یہ سیاست, یہ تدبر, پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات۔ اقبال نے کہا تھا, پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات۔ دنیا کے انسانوں کے کتنے انسانوں کا خون ان کی گردن پر ہے, اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ ہم دنیا میں مساوات پھیلا رہے ہیں, ہم دنیا میں برابری پھیلا رہے ہیں, ہم دنیا میں عدل اور انصاف قائم کرنا چاہتے ہیں۔ اگر دنیا میں حقیقی انصاف کسی کے پاس ہے, ہمارے پاس ہے۔ عدل اجتماعی کا کوئی نظام ہے, ہمارے پاس ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وہ شریعت عطا کی جس شریعت میں کوئی عیب نہیں, کسی طرح کی کوئی کمزوری نہیں, کہیں کوئی خامی اور نقص نہیں۔ ارشاد ہوا, ترکتکم علی البیضاء لیلہا کنہارہا لا یزیغ عنہا بعدی الا ہالکون, میں تم کو ایک ایسی صاف ستھری شریعت پر چھوڑ کر جا رہا ہوں جس کی رات بھی اس کے دن کی طرح ہے۔ یعنی اس شریعت میں کوئی اندھیرا نہیں, اس شریعت میں کوئی نقص اور عیب نہیں, اس شریعت پر کبھی زوال نہیں, اس کے کسی قانون میں کبھی کوئی ترمیم کی ضرورت نہیں۔ اس کا کوئی قانون زمانے کے آگے بڑھنے کی وجہ سے دقیانوسی قانون نہیں کہلا سکتا, پرانا قانون نہیں کہلا سکتا۔ دنیا میں کتنی الٹ پلٹ ہوئی, دنیا میں کتنی تہذیبیں آئیں اور مٹ گئیں, دنیا میں کتنے ملک آباد ہوئے ختم ہوئے, دنیا میں کتنی سلطنتیں قائم ہوئیں زوال کا شکار ہو گئیں, دنیا میں کتنے ویرانے آباد ہوئے, کتنی آبادیاں ویران ہوئیں۔ مگر اللہ کی شریعت کا قانون جہاں تھا آج بھی وہی ہے, خدا کی شریعت کے جو احکامات تھے آج بھی ناقابل ترمیم و تبدیل ہیں۔ لا تبدیل لکلمات اللہ, دنیا بدلے گی, دنیا کا نظام بدلے گا, دنیا کے نظریات بدلیں گے, مگر اللہ کی شریعت کا قانون نہیں بدلے گا۔ صاف اعلان ہوا کہ یہ نظام قیامت تک کے لیے ہے, یہ نظام ہر زمانے کے لیے ہے, یہ نظام ہر دور کے انسانوں کے لیے ہے, اور اس شریعت میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ ہر دور کے تقاضوں کو پورا کرے, ہر زمانے کے تقاضوں اور چیلنجز کو پورا کرے۔ اللہ نے ہماری شریعت میں وہ حسن رکھا ہے, وہ خوبصورتی رکھی ہے, وہ توازن اور اعتدال رکھا ہے۔ ہے دنیا میں کسی کے پاس کوئی نظام جو لا کر اس نظام کے مقابلے میں پیش کرے؟ ایک زمانہ تھا دنیا یہ کہتی تھی کہ اسلامی شریعت میں وحشیانہ سزائیں ہیں, بہت سخت سزائیں ہیں, چوری ہو جائے تو ہاتھ کاٹ دیا جائے, بدکاری ہو تو سنسار کر دیا جائے۔ لیکن آج مہذب کہی جانے والی دنیا اعتراف کر رہی ہے کہ جو سزا اسلام نے مقرر کی ہے جنسی درندوں کے لیے اس سے بہتر کوئی سزا نہیں ہو سکتی۔ دوسرے لوگ کہہ رہے ہیں, دوسرے مذہب کے ماننے والے کہہ رہے ہیں, جب ہمارے ملک میں ایک خاتون کو بس میں درندگی کا شکار بنایا گیا,
कई लोगों ने उसके साथ इस्मत दरी की और फिर उसको कत्ल कर दिया गया, दर्दनाक तरीके पर उसको मौत के घाट उतारा गया। तो यही लोग जो कल तक इस्लामी शरीयत की सजा को वहशियाना कहते थे, अखबारात में और टीवी पर उन्होंने बयान दिया कि ऐसे दरिंदों के लिए वही सजा मुनासिब है जो इस्लाम ने मुतय्यन की है। दुनिया गर्दिश कर रही है, जमाने का पहिया गर्दिश कर रहा है, बिल आखिर दुनिया वहीं पहुंचेगी जहां इस्लाम पहले दिन पहुंच चुका है। दुनिया वहीं जाकर ठहरेगी जहां इस्लामी शरीयत का पड़ाव है। दुनिया वहीं जाकर अमन अमान पाएगी जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आस्थाना है। एक वक्त आएगा कि सारी दुनिया को उसी दर पर सजदा रेज होना है जिस दर को आस्थाने मोहम्मदी कहा जाता है। निजाम मुस्तफवी के अलावा इस कायनात में कोई निजाम कामिल इंसाफ वाला नहीं है, कोई कानून कामिल आयत से पाक और कामिल मुकम्मल नहीं है। एक निजाम है जिसको अल्लाह ने जिसे अल्लाह ने हमें अता किया है, शरीयत मुहम्मदी हमें दी गई है, अल्लाह ने वो किताब हमें अता की जो रोशन और मुनव्वर किताब है जिसमें बातिल और झूठ की कोई आमेजिश नहीं है। ला यातीहिल बातिलु मिन बैनी यदैहि वला मिन खल्फी तंजीलु मिन हकीमिन हमीद। बातिल और झूठ की कोई आमेजिश इस पाक किताब में नहीं हो सकती। कुरान पाक जिंदगी और काबिंदगी रखने वाली किताब है, इसमें इल्म है, इसमें हिकमत है, इसमें बसीरत है, इसमें फिरासत है, इसमें हर जमाने के तकाजों को पूरा करने की सलाहियत है। ये वो किताब है जो फर्द की जिंदगी को भी रोशन कर दे, जो इज्तिमाई जिंदगी को भी रोशन कर दे। ये वो किताब है कि जो हर जमाने में रहनुमाई की सिफत और सलाहियत अपने अंदर रखती है। ये वो किताब है कि इसमें माजी भी है, हाल भी है और मुस्तकबिल के नक्शे भी हैं। ये वो किताब है जिससे इंसानों का उरूज व ज़वाल जुड़ा हुआ है। इन्नल्लाह यरफ़ु बिहाज़ल किताबी अक़वामा व यज़ऊ बिही आख़रीन। इज्जत मिलेगी कुरानी कानून की वजह से मिलेगी, कुरान पर अमल की वजह से मिलेगी, कुरान पाक को सीने से लगाने के जरिए मिलेगी। दुनिया में जब कभी मुसलमानों को उरूज हासिल होगा, तरक्की नसीब होगी, दुनिया में उनको खिलाफत दी जाएगी, दुनिया में उनको कुव्वत और इस्तेहकाम अता होगा, इसी पाक किताब के जरिए अता होगा। हर वो दौर जिसमें मुसलमान इस किताब मुबारक से गाफिल होंगे, चाहे वो अपने आप को दुनियावी एतबार से कितने ही कामयाब क्यों न समझें, वो दौर उनके लिए जिल्लत और रुसवाई का दौर है, वो दौर उनके लिए पीछे हटाए जाने का दौर है। ये आज जो दुनिया में पस्ती और तनज्जुल हम पर मुसल्लत है, ये सब पाक किताब से गफलत का नतीजा है। कुरान पाक से हमने निगाह फेरी, खुदा ने निगाह रहमत हमारी तरफ से हटा ली, हमने इसके कानून को पुराना समझा, अल्लाह ने हम पर जबरी कानून मुसल्लत करवा दिए। हमने अपने अपने घर में, अपने माशरे में, अपनी जिंदगी में कुरान कवानीन पर अमल नहीं किया। नतीजा ये है कि आज तागूती फैसले हम पर मुसल्लत किए जा रहे हैं। याद रखिए, हमारी और आपकी और सारी दुनिया के मुसलमानों की कामयाबी का राज कुरान पर अमल में छुपा हुआ है। अल्लाह ने हमें वो किताब अता की है जिस किताब से पढ़कर दुनिया में कोई किताब नहीं हो सकती। فيه نبأ من كان قبلكم وخبر ما بعدكم وفصل ما بينكم। कुरान पाक एक ऐसा आईना है जिसमें तुम माजी की तस्वीरें देख सकते हो, तुम अपने हाल के वाकयात का तजिया पा सकते हो और आइंदा आने वाले हालात की खबर तुमको इस पाक किताब के जरिए मिलेगी। ये वही किताब है जो दुनिया में ऐलान कर रही है, आज से नहीं 1450 साल से, कि इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिम मिन मिस्लिही वद्उू शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। अगर तुम्हें कुरान के अल्लाह की किताब होने में शक है तो लाओ इस कुरान जैसी कोई सूरत बनाकर, है तुम्हारे पास हिकमत और तदब्बुर का वो मेयार जो कुरान में मौजूद है, है दुनिया में किसी किताब में वो सदाकत वो हक्कानियत जो कुरान में है, लाकर दिखाओ। है दुनिया की किसी किताब में वो फसाहत वो बलागत जो कुरान में है, लाकर दिखाओ।
है दुनिया की किसी किताब में वो तासीर जो कुरान में मौजूद है, एक सफा ला कर दिखाओ, एक सूरत ला कर दिखाओ, एक आयत ला कर दिखाओ, आयत का कोई टुकड़ा ला कर दिखाओ, कुरान जैसा कोई कलमा ला कर दिखाओ। वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम सादिकीन, और अगर तुम चाहो तो सारे जमाने के अपने मददगारों को बुला लो, सारे जमाने के अपने आवान व अंसार को बुला लो, और फिर कुरान जैसी कोई सूरत ला कर पेश करो। सारे 1400 साल गुजर गए दुनिया के अरबहां अरब इंसान इस चैलेंज को कबूल करने से आजिज और कासिर हैं। न कोई दुनिया का, न दुनिया का कोई इंसान, न दुनिया की कोई हुकूमत, न दुनिया की कोई अदालत इस कुरान का मिसल ला सकी और न ला सकती है। ये ऐलान हुआ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ, डरो अगर तुम ऐसा न कर सको और तुम नहीं कर सकोगे तो डरो उस आग से जिसमें इंसान जलाए जाएंगे, डरो उस आग से जो इंसानों को जलाकर खाकिस्तर करेगी। कुरान का मिसल लाना मुमकिन नहीं, लेकिन अफसोस के मुसलमान उन दौलतों से, उन इज्जत और अजमत के नक्शों से आके फेर रहे हैं जो अल्लाह ने उनको अता की। अल्लाह ने इस्लाम दिया, शरीयत दी, अल्लाह ने अपनी पाक किताब नसीब फरमाई, अल्लाह ने सबसे बेहतरीन पैगंबर की उम्मत में हमें पैदा किया। हम इस एहसान को, हम इस अजमत और हिदायत को किस तरह कबूल कर रहे हैं, हमने इसकी क्या कदर पहचानी है, गौर कर लीजिए। आज इसी मुल्क में ऐसी सूरत हाल बनाई जा रही है कि हम दीन की तरफ से मुतनफ़िर हो जाएं, हम अल्लाह की शरीयत की तरफ से शक और शुबे में मुब्तला हो जाएं। मुसलमानों, बुनियादी जिम्मेदारी है तुम्हारी कि तुम ऐलान करो कि हमें फख्र है अल्लाह ने हमें मुसलमान बनाया, अल्लाह ने हमें वहां रखा है जहां रहना सबसे बड़ी इज्जत है, यहां से जो निकल कर जाएगा वो जलील और रुस्वा हो जाएगा। आप देखिए आज के अखबारात में वसीम रिजवी का बयान छपा हुआ है, मैंने सनातन धर्म इख्तियार किया, मुझको कोई प्यार नहीं मिला, कोई मोहब्बत नहीं मिली, दुनिया मुझ पर तंग हो गई है और अब मैं खुदकुशी का इरादा कर रहा हूँ। इस्लाम छोड़कर बड़े तंगदराज से निकला था, ये समझता था कि दुनिया उसको सर आंखों पर बिठाएगी, नहीं जानता कि खुदा का कानून इस रूए जमीन के लिए है, इज्जत उसी को मिलेगी जो अल्लाह के दीन पर कायम रहेगा, सरबुलंदी उसी के लिए है जो निजाम मुस्तफवी को कबूल करेगा, जो इस निजाम को छोड़ कर जाएगा। न दुनिया में उसके लिए कोई ठिकाना है, न आखिरत में उसके लिए कोई नजात है। وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, जो अल्लाह के इस दीन को छोड़कर कोई दूसरा रास्ता अख्तियार करेगा, किसी दूसरी पगडंडी पर चला जाएगा, किसी दूसरी जमात का रास्ता अख्तियार करेगा, याद रखे कि उसका कोई अमल कबूल नहीं किया जाएगा और वह आखिरत में नुकसान उठाने वालों में होगा। इज्जत अल्लाह के दीन में है, अजमत अल्लाह के दीन में है, सरबुलंदी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए निजाम में है, कामयाबी इसी तरीके में है, दुनिया की भी कामयाबी, आखिरत की भी कामयाबी। आप नहीं देखते कि जब इस्लाम लोगों की जिंदगी में उतरा तो कैसा उरूज, कैसी तरक्की उनको नसीब हुई। अमीर शकेब अरसलान ने अपनी किताब हाजिरुल आलमीन इस्लामी में लिखा है, रूमियों ने 800 साल के अरसे में जितना रकबे सल्तनत अपना बनाया, दुनिया के जितने हिस्से को फतेह किया, मुसलमानों की तारीख पढ़ने से मालूम होता है कि मुसलमानों ने सिर्फ 80 बरस के अरसे में दुनिया के उससे ज्यादा बड़े हिस्से को फतेह करके दिखाया। 800 साल में रूमी सल्तनत ने दुनिया के जितने हिस्से पर हुक्मरानी कायम की, मुसलमानों ने 80 बरस में उससे ज्यादा हिस्से पर हुक्मरानी कायम करके दिखाई। ऐसा निजाम कायम किया कि जिसमें खलीफा और मुसलमानों का आम आदमी एक सतह पर लाकर खड़े कर दिए गए। आप नहीं पढ़ते कि हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज आखिरी वक्त से गुजर रहे हैं, बिस्तरे मर्ग पर हैं, आधी से ज्यादा दुनिया के हुक्मरान हैं और कुर्ता उनका मैला है, लोग कह रहे हैं कि कुर्ता तब्दील कर दो, और उनकी अहलिया रो कर कहती हैं कि कसम ब खुदा अमीरुल मोमिनीन के पास इस कुर्ते के अलावा दूसरा कुर्ता मौजूद नहीं है। यह है वो इस्लाम का अदल, यह है वो निजाम सल्तनत जिसको दुनिया ने देखा कि खलीफा और अमीर को आम इंसान के बराबर में लाकर खड़ा कर दिया गया।
है दुनिया में कोई मिसाल इस मिसाल के अलावा? है दुनिया में किसी मजहब की तारीख में ऐसे जर्रीन वाकयात? मुसलमानों को अल्लाह ने वो उरूज अता किया, वो बुलंदी अता की जो दुनिया के इंसानों के लिए बेनजीर है। हमारी सल्तनत कायम हुई, सैकड़ों साल तक कायम रही। सल्तनत उस्मानिया पिछली सदी के अवाइल तक कायम रही। अदल व इंसाफ का एक निजाम कायम किया गया, दुनिया को बताया गया सल्तनत कैसे चलाई जाती है, हुक्मरानी कैसे की जाती है। ये तो हमारी हमारा तनज्जुल का दौर है जिसको हम देख रहे हैं। ये हमारी बदअमली का नतीजा है कि आज हम महकूम और मगलूब हैं। हमारे पास आज भी वो दौलत है कि अगर हम इसको सीने से लगाएं, हम इसको हिर्ज़ जा बनाएं, अगर हम इसको अपनी जिंदगी में दाखिल करें, अगर हम अपने अपने घर अपने मुआशरे पर इसको नाफिज करें, अल्लाह ताला फिर से हमें उरूज इकबाल अता फरमाएगा। अल्लाह फिर से हमें सरबुलंदी और सुरखरुई अता करेगा। कुरान ऐलान करता है والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر। कसम खाकर कहा गया, जमाने की कसम, सारे इंसान धोखे में और नुकसान में हैं, सिर्फ वो लोग कामयाब होंगे जो ईमान लाएंगे, अच्छे अमल के रास्ते पर चलेंगे, अच्छा अखलाक, बुलंद किरदार, अच्छे आमाल, दीन को सीने से लगाना, शरीयत को अपने लिए हिर्ज़ जा बनाना, निजाम मुस्तफ़वी को इस पूरी दुनिया के लिए नाफिजुल अमल बनाने की कोशिश करना, यही वो रास्ता है जो हमें कामयाबी की शाहरा तक ले जाएगा। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लौह कलम तेरे हैं, मंजिल तक हमें पहुंचने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर हम इस रास्ते पर चलेंगे, मंजिलें खुद आकर हमारे कदम चूमेंगी। वो आखिर दावा।